हेलो फ्रेंड्स, तो आजकल ना वीडियो ज़्यादा ही वायरल हो रही हैं कि वो बेसन वाला क्या बोलते हैं उसको, बेसन वाला दूध, क्योंकि उससे मतलब कोल्ड ठीक होता है। तो मैंने बहुत सारी वीडियोस देख ली। पहले मैंने बनाया नहीं था, तो अभी बना रही हूँ मैं भी, क्योंकि बच्चों को हो रखा है कोल्ड बहुत ज़्यादा, तो उसके लिए सही है। अभी मैंने ताज़ा ताज़ा निकाला है कि और इससे बना देते हैं अभी बेसन वाला। और कुछ लोग बोल रहे हैं सीरा सीरा बोलते हैं इसको, पता नहीं। बच्चों के लिए बना रही हूँ, इनकी ना खांसी और कोल्ड जो है वो ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा है। हाँ जी, क्या चाहिए? ये बार बार मेरे से पता क्या लेने आ रही है, अभी दिखाती हूँ। इसको चाहिए मखाने, लो। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के जो है इसको मिक्स करना है। मतलब मैंने सीखा हो, उसी को रिवाइज कर रही हूँ साथ में बना रही हूँ। हाँ जी, क्या बना रही हो? आपके लिए दूध, मैं नहीं पीऊंगी दूध। टेस्टी वाला यमी यमी दूध है। सिर्फ दर्शिका को हुआ था पहले खांसी कोल्ड, और अभी जो है आद्या को भी हो गया साथ में। आद्या खांसी करके देखना, अभी ठीक हुई है थोड़ी थोड़ी। नेबुलाइज भी कर रही हूँ, और डॉक्टर ने जैसे बताया वैसे कर रही हूँ, और साथ में है देसी इलाज करूंगी। और पीछे देखो, पीछे क्या हो रहा है, पीछे पीछे देखो, पीछे पीछे देखो जरा, पीछे। तो मैंने बहुत सारी वीडियोस देख ली ना, उसमें बेसन वाला दूध बना रहे हैं, उससे कोल्ड वगैरह ठीक होता है। तो बड़े दिनों मतलब 2-4 दिन से देख रही थी, मैं सोच रही थी मैं भी बनाऊँ, पर फाइनली अब मैं बना ही देती हूँ, क्योंकि दवाइयों से नहीं पड़ रहा फर्क। और भाई की शादी पे भी जाना है घर, तो इससे पहले कि शादी में जाने से पहले पहले बच्चे ठीक हो जाएं। मज़ा नहीं आता क्योंकि ये गोदी में चढ़े रहते हैं। और मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ, मेरे हेल्पर दो एक रहा ये और एक रहा ये। पे बन रहा है दूध। अभी अगर आपके पास होम रेमेडीज होंगी तो मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, कोल्ड और खांसी के लिए, कि क्या क्या होम रेमेडी का मतलब बच्चों को दे सकते हैं, इतने छोटे बच्चे को, ये शैतान सा बच्चा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।